हेलो स्टूडेंट्स, यूपीएससी गाइडिंग प्रिंसिपल चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। हम जनरल ज्योग्राफी की घटना चक्र को स्टडी कर रहे थे और इसमें हम अभी इंडियन ज्योग्राफी का जो पार्ट है उसको कंप्लीट कर रहे हैं और अभी हम पढ़ेंगे सिल्क के बारे में, जो इंडिया में जो सिल्क का प्रोडक्शन होता है, कहाँ कहाँ पर होता है, कौन कौन से सिल्क के टाइप्स प्रोड्यूस किए जाते हैं इंडिया में, उसके बारे में पढ़ेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सिल्क। इंडिया इज़ द सेकेंड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर ऑफ सिल्क इन द वर्ल्ड आफ्टर चाइना। इंडिया इज़ द सेकेंड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर ऑफ सिल्क इन द वर्ल्ड आफ्टर चाइना। चाइना के बाद इंडिया वर्ल्ड में सेकेंड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है सिल्क का। मलबरी सिल्क, टसर सिल्क, मूंगा सिल्क एंड इरी सिल्क आर फोर टाइप्स ऑफ नेचुरल सिल्क प्रोड्यूस्ड इन इंडिया। मलबरी सिल्क, टसर सिल्क, मूंगा सिल्क एंड इरी सिल्क आर फोर टाइप्स ऑफ नेचुरल सिल्क प्रोड्यूस्ड इन इंडिया। केमिकली सिल्क इज़ मेड अप ऑफ ए प्रोटीन सेक्रेटेड बाई ए कैटरपिलर फेमसली नोन एज सिल्क वॉर्म। केमिकली सिल्क इज़ मेड अप ऑफ ए प्रोटीन सेक्रेटेड बाई ए कैटरपिलर फेमसली नोन एज सिल्क वॉर्म। दीज सिल्क वॉर्म्स थ्राइव्स ऑन सम स्पेशल प्लांट्स एंड दे डेवलप ए कोकून लाइक प्रोटेक्टिव लेयर अराउंड देम फॉर देयर सर्वाइवल। लाइफ साइकिल ऑफ सिल्क वॉर्म कंसिस्ट ऑफ फोर स्टेजेस। फर्स्ट है एग, कैटरपिलर, प्यूपा एंड मोथ। ठीक है, फर्स्ट है एग, सेकेंड है कैटरपिलर, थर्ड है प्यूपा एंड फोर्थ इज मोथ। टू ऑब्टेन सिल्क, द सिल्क वॉर्म्स आर प्रिवेंटेड फ्रॉम रीचिंग द मोथ स्टेज बाई किलिंग द लार्वा, putting them into boiling water so as to save the cocoon from breaking, from which the commercially important continuous fiber of silk is obtained, which is used for weaving silk cloths. According to the data released in the annual report of the Central Silk Board 2019-20, Karnataka is the largest silk producing state in India, followed by Andhra Pradesh. Karnataka is major producer of mulberry silk. Here 44.1% of mulberry silk is produced. Karnataka also produces 31.1% of two raw silk produced in India 2019-20. Karnataka also produces 31.1% of total raw silk produced in India 2019-20. Andhra Pradesh stands second after Karnataka by producing 22.2% of total raw silk produced in India. Assam is the major producer of Muga silk, producing a total of 82.28% of Muga silk produced in India. Iri silk is produced mostly in Assam. Assam shares 70.09% of total Iri silk produced in India. Iri silk is produced mostly in Assam. Assam shares 70.09% of total Iri silk production in India. Tussar silk. Tussar silk is classified into two categories, tropical and oak tussar. Jharkhand produces most of India's tropical tussar, while Manipur is the major producer of oak tussar in India, whereas tussar silk as a whole is produced mostly in Jharkhand. Question number 1. Which state is the largest silk producing state? Iska answer ho jayega Karnataka. According to year 2019-20 data, Karnataka is the leading producer of mulberry silk with 44.1% of total mulberry silk production of the country. This is notable that out of total raw silk production in the country, 21.1% of silk is produced by the state of Karnataka. Andhra Pradesh ranks second, producing 22.2% of the total raw silk production of the country. According to year 2019-20 data, Karnataka is the leading producer of mulberry silk with 44.1% of the total mulberry silk production of the country. This is notable that
It this is notable that out of total raw silk production in the country, 31.1% is produced by the state of Karnataka. Andhra Pradesh ranks second producing 22.2% of total raw silk production of the country. Question number 1 क्या है? Which state is the largest silk producing state? इसका answer हो जाएगा Karnataka. Karnataka is the largest silk producing state. ठीक है. Next है question number 2. The country which is the largest silk producer in the world is? इसका answer है China. China is the largest producer of silk in the world followed by India. China is the largest producer of silk in the world followed by India. इसके बाद next question है question number 3. Which of the following states of India produces maximum silk yarn? इसका answer हो जाएगा Karnataka. Karnataka is the largest producer in 2019-20 of silk yarn. India is the second largest producer of silk after China. However, India has the unique distinction of being the only country producing all the 5 kinds of silk, namely mulberry, iri, munga, tropical tusser and temperate tusser. Which of the following states of India produces maximum silk yarn? Iska answer ho jayega Karnataka. Karnataka is the largest producer in 2019-20 of silk yarn. India is the second largest producer of silk yarn after China. However, India has a unique distinction of being the only country producing all the 5 kinds of silk, namely mulberry, iri, munga, tropical tusser and temperate tusser. After China, India has the unique distinction of being the only country producing all the 5 kinds of silk, namely mulberry silk, iri silk, munga silk, tropical tusser silk and temperate tusser silk. Next question hai, question number 4 mein pucha gaya hai, more than 3/4 of India's production of raw silk comes from? Iska answer hai Andhra Pradesh and Karnataka. When the question was asked, ye 2006 mein pucha gaya hai question, to jab ye question pucha gaya tha, 3/4 of India's total raw silk production came from Karnataka and Andhra Pradesh. Presently 2019-20, these two states jointly account for more than 53.3% of the total raw silk production of the country. More than 3/4 of the India's production of raw silk come from Andhra Pradesh and Karnataka. When the question was asked 3/4 of India's total raw silk production came from Karnataka and Andhra Pradesh in at about 2006, ठीक है, 2006 के आसपास ही क्वेश्चन पूछा गया था, तो उस टाइम पर हमारी कंट्री में जो 3/4 ऑफ इंडियाज टोटल रॉ सिल्क प्रोडक्शन था वो होता था कर्नाटका और आंध्र प्रदेश में. प्रेजेंटली 2019-20 दीज टू स्टेट्स जॉइंटली अकाउंट फॉर मोर देन 53.3%, ठीक है, मोर देन हाफ हो गया. More than 53.3% of the total raw silk production of the country. Next question hai, question number 5. Which of the following pair is correctly matched? To iska answer ho jayega iri silk. Iri silk kahan par hoti hai? Assam mein. Theek hai, to jo pehla hi pair hai wo bilkul sahi hai, iri silk in Assam. The correct match of the given silk varieties and their relation with the states is as follows. Production in 2019-20. तो जो मलबरी सिल्क है उसका प्रोडक्शन होता है कर्नाटका में 44.1%. नेक्स्ट है टसर सिल्क का प्रोडक्शन होता है झारखंड में, और 2019-20 में झारखंड में 76.48% टसर सिल्क का प्रोडक्शन होता है. नेक्स्ट है इरी सिल्क का प्रोडक्शन होता है आसाम में, और इरी सिल्क का प्रोडक्शन होता है आसाम में 70.09%, ठीक है. उसके बाद नेक्स्ट है मूंगा सिल्क का प्रोडक्शन होता है आसाम में 82.28%, ठीक है. द करेक्ट मैच ऑफ द गिवन सिल्क वराइटीज एंड देयर रिलेशन विद द स्टेट्स इज एज फॉलोज. प्रोडक्शन इन 2019-20 मलबरी सिल्क कहाँ पर होता है कर्नाटका में 44.1% प्रोडक्शन हुआ है 2019-20 में,
उसके बाद नेक्स्ट है टसर सिल्क। टसर सिल्क है झारखंड में। टसर सिल्क का प्रोडक्शन झारखंड में 2019-20 में 76.48% हुआ है। नेक्स्ट है एरी सिल्क का प्रोडक्शन होता है आसाम में, और 2019-20 में एरी सिल्क का आसाम में प्रोडक्शन हुआ है 70.09%। नेक्स्ट है मूंगा सिल्क। मूंगा सिल्क कहाँ पर होता है? मूंगा सिल्क होता है आसाम में, और आसाम में 2019-20 में 82.28% मूंगा सिल्क का प्रोडक्शन हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 6। कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट और एंड सेलेक्ट द करेक्ट आंसर। ठीक है, कर्नाटका इज़ द लार्जेस्ट प्रोड्यूसर ऑफ रॉ सिल्क इन इंडिया। तो पहला स्टेटमेंट कैसा है? पहला स्टेटमेंट सही है। ठीक है, जो सेकंड स्टेटमेंट क्या है? आंध्र प्रदेश इज़ द लार्जेस्ट प्रोड्यूसर ऑफ मलबरी सिल्क इन इंडिया। तो जो दूसरा स्टेटमेंट है ये क्या हो जाएगा? ये गलत हो जाएगा, क्योंकि मलबरी सिल्क कहाँ का है? मलबरी सिल्क है कर्नाटका का। ठीक है, जब हम सिल्क के बारे में पढ़ रहे थे तो कर्नाटका में क्या होगा सबसे ज़्यादा? मलबरी सिल्क हो जाएगा। ठीक है, तो इसके बाद हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन है, जबकि इसमें क्या हो जाएगा? आंध्र प्रदेश नहीं होगा। थर्ड स्टेटमेंट है झारखंड इज़ द लार्जेस्ट प्रोड्यूसर ऑफ टसर सिल्क इन इंडिया। झारखंड में टसर सिल्क का प्रोडक्शन होता है कितना बताया है? लार्जेस्ट होता है 76.48% था 2019-20 का डेटा। तो जो तीसरा स्टेटमेंट है वो बिल्कुल सही है। ठीक है, फोर्थ स्टेटमेंट है मेघालय इज़ द लार्जेस्ट प्रोड्यूसर ऑफ एरी सिल्क इन इंडिया। तो ये गलत हो जाएगा, क्योंकि जो एरी सिल्क है वो मैक्सिमम कहाँ होती है? आसाम में होती है। ठीक है, और आसाम में जो एरी सिल्क का प्रोडक्शन हुआ था 2019-20 में वो था 70.09%। ठीक है, तो इसका आंसर क्या है? पहला क्वेश्चन है कर्नाटका इज़ द लार्जेस्ट प्रोड्यूसर ऑफ रॉ सिल्क इन इंडिया। तो बिल्कुल सही है, कर्नाटका इज़ द लार्जेस्ट प्रोड्यूसर ऑफ रॉ सिल्क इन इंडिया। उसके बाद सेकंड क्या है कि आंध्र प्रदेश इज़ द लार्जेस्ट प्रोड्यूसर ऑफ मलबरी सिल्क इन इंडिया। ये गलत हो जाएगा, क्योंकि जो मलबरी सिल्क है वो मेनली रिलेटेड है कर्नाटका से, और कर्नाटका में 2019-20 में 44.1% का मलबरी सिल्क का प्रोडक्शन हुआ था, इसीलिए दूसरा स्टेटमेंट रॉन्ग हो जाएगा। थर्ड स्टेटमेंट है झारखंड इज़ द लार्जेस्ट प्रोड्यूसर ऑफ टसर सिल्क इन इंडिया। तीसरा स्टेटमेंट सही हो जाएगा, क्योंकि अगर हम 2019-20 का डेटा देखें तो झारखंड में 76.48% टसर सिल्क का प्रोडक्शन होता है 2019-20 में। ठीक है, तो तीसरा स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। फोर्थ स्टेटमेंट है मेघालय इज़ द लार्जेस्ट प्रोड्यूसर ऑफ एरी सिल्क इन इंडिया। तो फोर्थ स्टेटमेंट गलत हो जाएगा। ठीक है, क्योंकि क्या है, मेघालय नहीं है एरी सिल्क का लार्जेस्ट प्रोड्यूसर। एरी सिल्क का लार्जेस्ट प्रोड्यूसर कौन है इंडिया में? जो एरी सिल्क के लिए मेनली जाना जाता है आसाम। ठीक है, एरी सिल्क होता है मेनली आसाम में, और 2019-20 में आसाम में 70.09% का एरी सिल्क का प्रोडक्शन हुआ था। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 7। द लीडिंग मलबरी सिल्क प्रोड्यूसिंग इंडियन स्टेट्स इज, इसका आंसर हो जाएगा कर्नाटका। ठीक है, क्योंकि मलबरी सिल्क कहाँ पर होता है सबसे ज़्यादा? कर्नाटका में। जो हमारे पास 2019-20 का जो डेटा था कि जो मलबरी सिल्क है, ठीक है, उसमें कर्नाटका को कौन सा कितना परसेंट का प्रोडक्शन हुआ है 2019-20 में कर्नाटका के द्वारा जो मलबरी सिल्क का प्रोडक्शन किया गया है वो है 44.1%। ठीक है, 44.1% का मलबरी सिल्क का प्रोडक्शन कर्नाटका में हुआ है। ठीक है, तो क्या होगा इसका आंसर? द लीडिंग मलबरी सिल्क प्रोड्यूसिंग इंडियन स्टेट इज कर्नाटका। इसके बाद नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 8। विच ऑफ द फॉलोइंग इज़ नॉट ऑब्टेन्ड फ्रॉम इंसेक्ट्स। इसमें से बताना है कि किसे इंसेक्ट से नहीं प्राप्त किया जा सकता है। तो इसका आंसर है पर्ल। पर्ल किससे प्राप्त होता है? पर्ल इज़ प्रोड्यूस्ड बाय मॉलस्क। ठीक है, जबकि जो सिल्क है, हनी है, लैक है, जो क्या है जी, जो इंसेक्ट्स है, इसमें क्या पूछा गया था कि जो इंसेक्ट से प्राप्त नहीं किया जा सकता है, तो इसका आंसर हो जाएगा पर्ल। जबकि जो लाख है, सिल्क है और हनी है, इनको क्या है, इंसेक्ट से प्राप्त किया जाता है, जबकि जो पर्ल है इसको इंसेक्ट से नहीं पाया जा सकता है। पर्ल इज़ प्रोड्यूस्ड बाय मॉलस्कस। ठीक है,
सिल्क इज प्रोड्यूस्ड बाय सिल्क वर्म, हनी बाय हनी बीज एंड लाक बाय लाक इंसेक्ट, ठीक है। पर्ल इज प्रोड्यूस्ड बाय मोलस्क, मोलस्क से प्रोड्यूस किया जाता है पर्ल को। सिल्क इज प्रोड्यूस्ड बाय सिल्क वर्म्स, हनी बाय हनी बीज एंड लाक बाय द लाक इंसेक्ट्स। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 9, द सिल्क प्रोड्यूस्ड बाय स्पाइडर्स इज कॉल्ड, इसका आंसर हो जाएगा गोसामर सिल्क, ठीक है। द सिल्क प्रोड्यूस्ड बाय स्पाइडर इज कॉल्ड गोसामर सिल्क, ठीक है। जो सिल्क क्या है स्पाइडर के द्वारा प्रोड्यूस की जाती है वो क्या कहलाती है। क्वेश्चन नंबर 9 है, द सिल्क प्रोड्यूस्ड बाय स्पाइडर इज कॉल्ड गोसामर सिल्क, ठीक है। टसर सिल्क ऑल्सो रेफर टू एज वाइल्ड सिल्क इज एन एक्सक्यूज थ्रेड ऑब्टेन्ड फ्रॉम ए वाइड विंग्ड मोथ दैट इज येलोइश ब्राउन इन कलर। द साइंटिफिक नेम ऑफ दिस मोथ इज एंथ्रिया पाफिया। मूगा सिल्क इज अ प्रोडक्ट ऑफ सिल्क वॉर्म एंथ्रिया एसमेंसिस, ठीक है, एशमेंसिस एंडेमिक टू आसाम। द सिल्क प्रोड्यूस्ड इज नोन फॉर इट्स ग्लॉजी फाइन टेक्सचर एंड ड्यूरेबिलिटी। गोसामर सिल्क इज फाइन स्पाइडर सिल्क यूज्ड बाय स्पाइडरलिंग्स फॉर बैलूनिंग और काइटिंग, ठीक है। अहिंसा सिल्क ऑल्सो नोन एज पीस सिल्क इज ए टाइप ऑफ सिल्क दैट इज परपोर्टेड टू बी मेड इन ए फैशन दैट इज मच मोर ह्यूमन टू द क्रिएचर्स क्रिएटिंग सिल्क दैट इज क्रिएट द सिल्क विदाउट किलिंग द क्रिएचर्स दैट क्रिएटेड इट एज द ट्रेडिशनल मैथड इन्वॉल्व्स बॉइलिंग ऑफ कोकून्स। तो क्वेश्चन क्या था इसमें, द सिल्क प्रोड्यूस्ड बाय स्पाइडर इज कॉल्ड गोसामर सिल्क, ठीक है। द सिल्क प्रोड्यूस्ड बाय स्पाइडर इज कॉल्ड गोसामर सिल्क। टसर सिल्क ऑल्सो रेफर टू एज वाइड सिल्क इज एन एक्सक्यूजिट थ्रेड ऑब्टेन्ड फ्रॉम ए वाइड विंग्ड मोथ दैट इज येलोइश ब्राउन इन कलर। द साइंटिफिक नेम ऑफ दिस मोथ इज एंथ्रिया पाफिया। मूंगा सिल्क इज द प्रोडक्ट ऑफ द सिल्क वॉर्म एंथ्रिया एसमेंसिस एंडेमिक टू आसाम। द सिल्क प्रोड्यूस्ड इज नोन फॉर इट्स ग्लोसी फाइन टेक्सचर एंड ड्यूरेबिलिटी। गोसामर सिल्क इज फाइन स्पाइडर सिल्क यूज बाय स्पाइडरलिंग्स फॉर बैलूनिंग और काइटिंग। अहिंसा सिल्क ऑल्सो नोन एज पीस सिल्क इज ए टाइप ऑफ सिल्क दैट इज परपोर्टेड टू बी मेड इन ए फैशन दैट इज मच मोर ह्यूमन टू द क्रिएचर्स क्रिएटिंग सिल्क दैट इज क्रिएट द सिल्क विदाउट किलिंग द क्रिएचर्स दैट क्रिएटेड इट एज द ट्रेडिशनल मैथड इन्वॉल्व्स बॉइलिंग ऑफ कोकून्स। क्वेश्चन नंबर 10 है, मूंगा इज सच ए वराइटी ऑफ सिल्क विच इज ऑब्टेन्ड इन द वर्ल्ड ओनली फ्रॉम इंडिया इन, इसका आंसर हो जाएगा असम। मूंगा इज सच ए वराइटी ऑफ सिल्क विच इज ऑब्टेन्ड इन द वर्ल्ड ओनली फ्रॉम इंडिया इन असम। वन ऑफ द रेयरेस्ट सिल्क इन द वर्ल्ड इज द मूंगा सिल्क। इन द ईयर 2019-20 असम 82.28% एंड मेघालय 14.5% आर द मेजर प्रोड्यूसर ऑफ मूंगा सिल्क। ये क्या है क्वेश्चन नंबर 10 क्या है, मूंगा इज सच ए वैरायटी ऑफ सिल्क विच इज ऑब्टेन्ड इन द वर्ल्ड ओनली फ्रॉम इंडिया इन असम। वन ऑफ द रेयरेस्ट सिल्क इन द वर्ल्ड इज द मूंगा सिल्क। इन द ईयर 2019-20 असम 82.28% एंड मेघालय 14.5% आर द मेजर प्रोड्यूसर ऑफ मूंगा सिल्क। क्वेश्चन नंबर 10 क्या है, मूंगा इज सच ए वैरायटी ऑफ सिल्क विच इज ऑब्टेन्ड इन द वर्ल्ड ओनली फ्रॉम इंडिया इन असम, ठीक है। मूंगा सिल्क मेनली कहाँ पाया जाता है, असम में, ठीक है। वन ऑफ द रेयरेस्ट सिल्क इन द वर्ल्ड इज द मूंगा सिल्क। इन द ईयर 2019-20 असम में 82.28% का मूंगा सिल्क का प्रोडक्शन होता है 2019-20 में, और मेघालय में 14.5% का जो मूंगा सिल्क है उसका प्रोडक्शन हुआ 2019-20 में, ठीक है। तो
ये दोनों क्या है, मेजर प्रोड्यूसर ऑफ मूंगा सिल्क है आसाम एंड मेघालय। 2019-20 में आसाम में 82.28% का मूंगा सिल्क का प्रोडक्शन हुआ 2019-20 में, और मेघालय में 14.5% का मूंगा सिल्क का प्रोडक्शन होता है 2019-20 में। क्वेश्चन पूछा था, मूंगा इज सच ए वैरायटी ऑफ सिल्क विच इज़ ऑब्टेन्ड इन द वर्ल्ड ओनली फ्रॉम इंडिया इन आसाम। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 11, द डिस्कवरी ऑफ ओक फ्लोरा इन 1966 एडेड ए न्यू चैप्टर टू द हिस्ट्री ऑफ इंडियन सेरिकल्चर। विच वन ऑफ द फॉलोइंग स्टेट्स इज द लीडिंग प्रोड्यूसर ऑफ ओक टसर सिल्क। इसका आंसर हो जाएगा मणिपुर। ठीक है, क्वेश्चन क्या है, द डिस्कवरी ऑफ ओक फ्लोरा इन 1966 एडेड ए न्यू चैप्टर टू द हिस्ट्री ऑफ इंडियन सेरिकल्चर। विच वन ऑफ द फॉलोइंग स्टेट्स इज द लीडिंग प्रोड्यूसर ऑफ ओक टसर सिल्क। इसका आंसर हो जाएगा मणिपुर। ठीक है, झारखंड इज करंटली द लीडिंग स्टेट टू प्रोड्यूस टसर सिल्क इन इंडिया। टसर सिल्क इज डिवाइडेड इंटू टू कैटेगरीज, नेमली ट्रॉपिकल टसर एंड ओक टसर। ट्रॉपिकल टसर इज प्रोड्यूस्ड द मैक्सिमम इन झारखंड, वाइल ओक टसर इज प्रोड्यूस्ड इन मणिपुर। हेंस ऑप्शन सी इज द करेक्ट आंसर। ऑप्शन सी क्या है, मणिपुर है। क्वेश्चन क्या पूछा गया है, द डिस्कवरी ऑफ ओक फ्लोरा इन 1966 एडेड ए न्यू चैप्टर टू द हिस्ट्री ऑफ इंडियन सेरिकल्चर। विच वन ऑफ द फॉलोइंग स्टेट्स इज द लीडिंग प्रोड्यूसर ऑफ ओक टसर सिल्क। इसका आंसर हो जाएगा मणिपुर। झारखंड इज करंटली द लीडिंग स्टेट टू प्रोड्यूस टसर सिल्क इन इंडिया। टसर सिल्क इज डिवाइडेड इंटू टू कैटेगरीज, नेमली ट्रॉपिकल टसर एंड ओक टसर। ट्रॉपिकल टसर इज प्रोड्यूस्ड द मैक्सिमम इन झारखंड, वाइल ओक टसर इज प्रोड्यूस्ड इन मणिपुर। हेंस ऑप्शन सी इज द करेक्ट आंसर। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 12, विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेट्स ऑफ इंडिया इज द लार्जेस्ट प्रोड्यूसर ऑफ सिल्क टेक्सटाइल। तो इसका आंसर हो जाएगा कर्नाटका। कर्नाटका इज द लार्जेस्ट प्रोड्यूसर ऑफ सिल्क गारमेंट्स इन इंडिया, एंड आंध्र प्रदेश इज द सेकेंड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर ऑफ सिल्क गारमेंट्स। क्वेश्चन नंबर 12 है, विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेट्स ऑफ इंडिया इज द लार्जेस्ट प्रोड्यूसर ऑफ सिल्क टेक्सटाइल्स। तो आंसर हो जाएगा कर्नाटका। कर्नाटका इज द लार्जेस्ट प्रोड्यूसर ऑफ सिल्क गारमेंट्स इन इंडिया, एंड आंध्र प्रदेश इज द सेकेंड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर ऑफ सिल्क गारमेंट्स। तो यहाँ पर जो हमारा सिल्क प्रोडक्शन था यहाँ पे कंप्लीट होता है। तो अभी का लेक्चर यहीं पे रखते हैं, और नेक्स्ट लेक्चर में हम पढ़ेंगे प्लांटेशन क्रॉप्स के बारे में। ठीक है, तो आई होप आपको समझ में आया हो। थैंक्स फॉर वॉचिंग।